नमस्कार, मैं हरप्रीत कौर पंजाबी रसोई में स्वागत करती हाँ। अज मैं अफगानी चिकन बनावांगी। ये मेरा 900 ग्राम चिकन है। इसनों असी कटिंग करके अच्छी तरह ये कट पा लें जो अच्छी तरह मैरीनेट हो जाए, ये मसाला मिक्स हो जाए। ये धनिया बड़ी कटिंग करके रखे और हरिया मिर्चा असी 3 हरिया मिर्चा कटिंग करके रखी हैं और थोड़ा जहा पुदीना लिता सी। और ये साड़ी काजू की मेरी काजू की पेस्ट मैंने बना के रखी है। 8-10 काजुआ की पेस्ट बनाई है। फ्रैश क्रीम है, दही है, नमक और कसूरी मेथी और अदरक लहसुन की पेस्ट, चाट मसाला। ये सू थोड़ा जहा घी की जरूरत पड़ेगी। सब तो पहले असी चिकन को मैरीनेट करांगे। इस जो नींबू है, नींबुआ अच्छी तरह निचोड़ लाँगे। अच्छी तरह ये नींबुआ का रस पा लाँगे असी जो ये अच्छी तरह खटास आए। ये बीज नहीं आने चाहिए। अगर कोई बीज आ गया तो अस इसनों बाहर निकाल लेंगे। और हम असी ये थोड़ा जहा पुदीना पावे, बाकी पुदीना बाद में असी पावे जो सब्जी साड़ी बन के तैयार हो जाएगी। और धनिया भी असी थोड़ा ही पावे पहले, बाकी बनने तो बाद पावे। ये मैं काजू की पेस्ट मैंने बनाई है, ये भी पावे हम। ये फ्रेश क्रीम है, क्रीम असी अभी फ्रेश क्रीम हम पावे, बाकी भी असी बाद पावे। नमक पा रहे हैं, स्वाद अनुसार असी नमक पा रहे हैं। 1 तो 1.5 चम्मच मैंने नमक पाया। चाट मसाला और आमचूर मैंने मिक्स करके रखे हैं जो ये पा रहे हैं जो ये अच्छी तरह खटास आ जाए। 2 चम्मच मैंने चाट मसाला दे पाए हैं। 1 कसूरी मेथी, 1 चम्मच तो 1.5 चम्मच कसूरी मेथी मैंने पाई है। फ्रेश ही क्रश करके रखी थी मैंने। और ये भी मैंने फ्रेश ही काली मिर्ची बना के रखी है। ये तुम अपने हिसाब से पा सकते हो। मिर्च मसाला जिन्ना तुम खाते हो उस हिसाब से असी ये पावे। और लसन है 8-10 साड़ियाँ लसन दियाँ गुलियाँ जो मैंने पाई हैं। और एक अदरक की छोटी जी गुठली कटिंग करके अच्छी तरह कद्दूकस करके मैंने रखी है। उन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसमें थोड़ी देर के लिए असी मैरीनेट होने के लिए रखांगे। हम ये कोली रखांगे या तुम फॉइल पेपर भी रख सकते हो। कोली रख के इस कोले मैंने अच्छी तरह गर्म कर ले हैं। यदि असी स्मोक देंगे इसमें धुआं जो है। और इसे असी तेल पा देंगे। कोई भी रिफाइंड ऑयल पा सकते हो, कोई भी पा सकते हो। और इसलिए इसको असी हम ढक के रखांगे अद्धे घंटे के लिए जो ये अच्छी तरह ये स्मोक चली जाए, यानी इसका धुआं जो ये आ जाए एब्जॉर्ब हो जाए। पैन गर्म करांगे और मैं दही पाना भुल गई सी, दही पा देने हैं। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा जितना तेल पावांगे। गर्म हो गया
ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਪੀਸ ਪਾਵਾਂਗੇ। सारा साडा चिकन है जो पूरा आ गया और इन्हों हम असी सिम गैस के उत्ते ढक के रख देंगे। इन्हों असी ढक के रख रहे हैं सिम गैस के ऊपर। इन्हों 15 मिनट साडे चिकन लगना। देखो कितना अच्छा टेंडर हो गया, मतलब कि गल गया। तुम इसनों हल्का जहा चाकू मार के देख सकते हो कि गल गया कि नहीं। अच्छी तरह चाकू अंदर जा रहा है तो मतलब सारा चिकन बन के तैयार हो गया। हम असं इस बाउल च निकाल लेंगे। और ये जो ग्रेवी साडी रह गई थी पा के अच्छी तरह थोड़ा जहा इसमें समझो साडा मसाले सारे ठीक हो जाए, मिक्स हो जाए और ग्रेवी साडी तैयार हो जाए। एक 2 मिनट लगेंगे। जब साडी ग्रेवी तैयार हो जाएगी तो असीं इहदे विच चिकन मिक्स तैयार हो गया। हम असीं इहदे विच सारा चिकन इहदे विच मिक्स कर देंगे। जो बाकी के जो भी मसाले हैं उनके पा लो। उसे सुक्का सुक्का भी बना सकते हो, पर थोड़ा जहा रस मिसला जिद रोटी खाधी जाए असली रस मिसला थोड़ा जहा बनाया है। और 1 मिनट के लिए असीं इसनूं और रखांगे। थोड़ा जहा असीं इनूं और स्मोक करांगे ताकि अच्छी तरह खुशबू आ जाए और इनू ढक के गैस बंद कर देंगे। साडी ग्रेवी तैयार हो गई है और जब तक इसका धुआं उड़ता है तब तक असीं इसनूं रखांगे। उस तो बाद असीं इसनूं बाउल च पावांगे और धुआं इहदा जो सी इहदे विच अच्छी तरह एब्जॉर्ब हो गया और असीं इसनूं कोली नूं बाहर निकाल लांगे और अपने चिकन नूं मिक्स कर लेंगे। धनिया तो पुदीना जो साडा बाकी बचा सी उस विच पा रहे हैं। हुण इहदे विच क्रीम पावांगे जो साडी बच गई सी। साडा अफगानी चिकन बन के तैयार है। तुसीं भी रेसिपी बना के देखो अफगानी चिकन की। अगर तुहानूं अच्छी लगे तो मैनूं शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलना।